नमस्कार दोस्तों। एक्यूप्रेशर के इस कार्यक्रम में मैं रमेश रजनी आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए समर्पित है जो घुटने की आवाज़ को लेकर के चिंतित हैं। उनकी एक्टिविटीज़ पर घुटने से आवाज़ निकलती है। उनको एक अनजाना सा भय सताता है कि ये अभी क्या हो गया। और बूढ़े को तो छोड़िए, युवाओं में इस तरह की कंप्लेंट देखी जा रही है। घुटने से आवाज़ निकलती है, घुटने से कट की आवाज़, चट की आवाज़। आप अपना अनुभव शेयर कर सकते हैं, तो आप हमें बताएँगे कि आपको कैसे आपको अनुभव होता है, अगर आपके भी घुटने से आवाज़ आती है। तो कैसे इस घुटने के आवाज़ को गायब किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है? कौन-सा ऐसा एक्यूप्रेशर का बिंदु है जो आपको इस तकलीफ़ से निजात दिला सकता है? जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जो इलाज मैं बताने वाला हूँ, हमेशा की तरह वो बियोल मैग्नेट के द्वारा होगा। ये येलो वाइट मैग्नेट होता है, ये बियोल मैग्नेट है, इसका ये एक मैग्नेट है। तो आपको डॉक्टर टेप लेनी है और इसके 2 छोटे टुकड़े करने हैं और इस पर मैग्नेट लगाना होगा, बियोल मैग्नेट लगाना होगा। पर कहाँ लगाना होगा, सबसे पहले महत्वपूर्ण वही होगा। उस बिंदु की लोकेशन को मैं आपको पहले बताता हूँ। तो वो जो पॉइंट है, वो पॉइंट है आपके दोनों हाथ के मिडिल फिंगर पे। देखिए, दोनों हाथ की मिडिल फिंगर पे आप देखेंगे तो नेल प्लेट की लोअर कॉर्नर पर आपको नज़र आएगा, टुवार्ड्स इंडेक्स फिंगर। देखिए, ये बिंदु है स्टमक 45 का। स्टमक की मेरिडियन होती है, उसका 45वां नंबर बिंदु स्टमक 45 है। आपको क्या करना है, इस नेल प्लेट की कॉर्नर पे आने वाले इस बिंदु पर देखिए ऐसे मसाज करनी है 1 से 2 मिनट। 1 से 2 मिनट यहाँ पर खूब अच्छे से देखिए। बहुत ज़ोर से भी मसाज नहीं करेंगे और इतना धीमा भी नहीं करेंगे कि आपको पता ही नहीं चले, और बहुत ज़ोर से कि आप इसको जख्मी कर दें कि आज ही इसको ठीक कर देना है। दोनों हाथों में इस पॉइंट को आप ऐसे स्टिमुलेट कर सकते हैं। आप चाहे तो मेज आदि पर इसको रख करके, और फिर आप तो मैं दिखा ऐसे नहीं पाऊंगा, पर आप ऐसे समझें ये मेज पे आपने रखा हुआ है और इस कॉर्नर को आप ऐसे स्टिमुलेट कर रहे हैं। तो 1 से 2 मिनट इसको स्टिमुलेशन देंगे। इसके बाद आप क्या करेंगे, मैग्नेट लगाएंगे। मैग्नेट जो होगा वो हमें उस आवाज़ को निकालना है। सो निकालने के लिए सेडेशन का मैग्नेट लगेगा। येलो मैग्नेट विजिबल रहेगा। देखिए, वाइट साइड जो है वो बैक साइड में होगा और यही वाइट साइड आपकी स्किन को टच होना है। तो ये रहा आपका स्टमक 45 पॉइंट। इस पर मैग्नेट को ले आकर के और यहाँ ऐसे पेस्ट कर देना है, रैप कर देना है। दोनों हाथों में सेम पॉइंट पर आपको ये मैग्नेट लगाने हैं। देखिए, येलो साइड नज़र आ रहा है। तो ये स्टमक 45 पॉइंट को आपने किया सेडेट, और ऐसा आप करते रहेंगे तो इससे आपके घुटने से जो ध्वनि उत्पन्न होती है, जो चट की आवाज़, कट की आवाज़, और जिसको जैसी भी समझ होती है, उनको जैसा लगता है, आप ज़रूर बताएंगे तो आपकी ये तकलीफ़ दूर हो जाएगी। दोस्तों, इसी शुभ कामना के साथ मैं रमेश रजनी आज के इस अंक में विदा लेता हूं। आग्रह करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि आपकी तरह दूसरा भी लाभान्वित हो सके जिसको भी घुटने की ऐसी तकलीफ लगती है। धन्यवाद।